camps, so awareness campaigns. So at present, it has grown to 12th youth, especially tribal youth exchange programme in Puducherry state. Their presence here in last 72 years in independence, one and only role model across the country as well as youth icon, is first prominent and most powerful inspirational IPS officer in our India, Sri Kiran Bedi ji. We are happy sharing with us and joining this program also. India has a great culture and heritage. At the same time, so many communities, organizations and help the people played their role in the protecting of our culture, tradition, and at the same time, communities also. Among this very important to remember of the role of the sacrifice of the great tribal community. Apart from the training, now we have to understand the humanity in everyone's heart. मेरे प्यारे साथियों, मेरे बहनों और भाइयों, मैं बहुत आभारी हूँ नेहरू युवक केंद्र और अपनी भारत सरकार का, जिन्होंने मुझे इतना सुंदर मौका दिया आपको सबको मिलने का। मैं उनके लिए आभारी हूँ जिन्होंने इतनी सोच 1972 से ये सोच चलाई, नेहरू युवक केंद्र बनाया और उस सोच आज इतनी लंबी आई। I'm expressing my gratitude to the thinkers of this movement. And I'm also expressing my gratitude to all those who carried forward this movement and brought it to place. We must always thank our roots. We must thank the founders and those who carried on this movement. Because gratitude is a very important trait in a character. Jahan abhar aur gratitude chala jata hai, wahan rukhapan aa jata hai, sukh jata hai. जो पेड़ दूसरे को फल नहीं देता है वो पेड़ सूख जाता है। इसलिए हम सब उनके आभारी हैं जिन्होंने इतनी दूरंदेशी दिखाई और ये एक मूवमेंट हमें दी। और उसके बाद सरकार आती गई, प्रोग्राम चलता गया, नेहरू युवक केंद्र बढ़ता गया और आज लाखों स्टूडेंट्स, लाखों वॉलंटियर्स का सारे भारत वर्ष में फैला हुआ है। ये बहुत बढ़िया एक वर्ल्ड वाइड मूवमेंट है। हम सब धन्यवाद करते हैं सबका। साथियों, नेहरू युवक केंद्र को मैं भी जानती हूँ।
क्योंकि मैं भी युवा थी एक दिन. I too was a youth one day, and I have been a product and also participant in Nehru Yuva Kendra activities myself. I used to go to the Chanakyapuri office, which it used to be there. I was asking my friend, Mr. Reddy, right? I was asking him, is it still there? But they've grown out, outgrown it now, and they now are somewhere in Parliament Street, told. See, it's because it's such a big movement. I was myself a participant in Nehru Yuva Kendra activities. Because every youth, it concerns, it touches youths. And in so many forms, I was part. Not only that, as a student, I too was a part of the Indo-Commonwealth exchange programs, even national exchange movements. As an NCC cadet, I was doing so many camps as a youth program. So, main ye kehna hai ki jab aap apni youth aise aise activities mein bhag lete hain, आपका चरित्र निर्माण होता है, आपको नए नए आइडियाज मिलते हैं, आपको नई नई सोच मिलती है, नया एक्सपीरियंस मिलता है, और ये कई बारी ऐसा आपको इम्पैक्ट करता है कि आपके जीवन में परिवर्तन लाता है, है ना? है ना? मुझे अभी भी इतनी याद है, all these little camps I attended, I still remember, they were turning points in my career. मुझे प्रेरित करता था, it used to inspire me to be somebody in my life. It used to inspire me. All these youth exchange programs used to inspire me to become valuable in my life. And to be valuable. इसलिए मैं यही कहूँगी कि आप सबको ये प्रोग्राम का कोई मकसद है. ये टूरिज्म सिर्फ नहीं है. ये टूरिज्म नहीं है. ये भारत दर्शन है. ये आपको अच्छा भारतीय बनाएगा और भारत को जोड़ेगा. ये बताएगा भारत कितना बड़ा है, कितना विशाल है, कितना सुंदर है, कितना ताकतवर है, कितने अच्छे लोग हैं, कितनी भाषाएं हैं, कितने वस्त्र हैं, कितना कुछ इसमें आप सीख सकते हैं, कितना कल्चर है, कितना अलग अलग म्यूजिक है, कितना अच्छा अच्छा डांस है. इट टीचेस अस एंड मेक्स अस प्राउड ऑफ आवर डाइवर्सिटी एंड मेक्स अस अ स्ट्रॉन्गर इंडियन. हमें एक भारतीय, स्ट्रॉन्गर भारतीय बनाता है और आपको अपने भारत देश से प्यार दिलाता है. और हर भारतीय आपके लिए वो एक इज्जत मान का एक एक मौका मिलता है. तो मैं आपको एक गुरु मंत्र देके जाना चाहती हूँ. मैं आपकी बड़ी हूँ, बड़ी बहन समझ लो, माँ के रूप में समझ लो, एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में समझ लो. मैं 5S का आपको अपनी यूथ को एक एक मंत्र देके जाना चाहती हूँ. वो ये पहला है स. पहला स है स्वच्छता. हमको हर हालत में युवा को, भारत को स्वच्छ बनाना है. अपने अपने तौर से स्वच्छ बनाना है. गांव को स्वच्छ बनाना है, घर को स्वच्छ बनाना है, स्कूल को स्वच्छ बनाना है, सड़क को स्वच्छ बनाना है, शहर को स्वच्छ बनाना है, हर प्रकार उसको स्वच्छ बनाना है. और उसमें हमको अपने अपने घरों में, गांव में, शहर में देखना है, टॉयलेट में जाना है, सड़क में नहीं जाना है, नदी के किनारे नहीं जाना है. उसके लिए क्यों क्यों नहीं जाना है? क्योंकि अगर जो हम लोग वहां छोड़ेंगे वो हमारे पानी में जाएगा. वही पानी गांव में, अपने हमारे कुएं में जाएगा, वही पानी हमारी नदी में जाएगा, वही पानी वापस हमारे नलकों में आएगा. इसलिए हमको ऐसा सोच नहीं करना है जो कि बाहर हो. हमको हर टाइम अपने टॉयलेट में जाना है, स्वच्छ भारत बनाना है. पहला सर क्या बोला मैंने? अगर हर युवा चाहे, हर युवा अपने अपने घर में है, अपने माँ बाप को बोले, अपने बहन भाई को बोले, अपने दोस्तों को बोले, अरे कम्युनिटी टॉयलेट है ना, वहां जाओ. अगर कम्युनिटी नहीं, टॉयलेट नहीं है, तो भारत सरकार, हर स्टेट गवर्नमेंट आज कंट्रीब्यूट करती है. पांडिचेरी ने भी किया, भारत सरकार ने भी किया कुछ. हमने 8,000 दिया, 12,000 हमको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दिया. 20,000 रुपया हमने हर फैमिली को दिया. 20,000 रुपया अपना अपना शौचालय बनाने के लिए. इसलिए आज लाखों करोड़ों शौचालय बन गए. मान लीजिए शौचालय ना बनते, सारी गंदगी हमारे नालों में जाती और वही गंदगी हमें पानी में मिलती, हम कॉलरा होता, बीमारियां होती और हम कई जन हमारा जो भी बचत होती उसी में चली जाती. इसलिए आज युवा को खड़ा होना है, स्कूल में, गांव में, शहर में, सड़क में, अपने रिश्तेदारों में, कि हमको शौचालय में जाना है, हमको स्वच्छ भारत बनाना है. क्या बनाना है? So, पहला सर, I've already pleaded to make India a स्वच्छ इंडिया, स्वच्छ भारत. स्वच्छ भारत जो हमारे प्रधानमंत्री जी, भारत सरकार करोड़ों रुपए इसमें उन्होंने डाल दिए ताकि हमारा भारत स्वच्छ बने.
और इससे करोड़ों की जान बच गई। हमारे बच्चे सबसे ज्यादा इफेक्ट होते हैं कॉलरा से जब पानी खराब होता है, और पानी तो ही खराब होता है जब ये गंदगी पानी में मिलती है और हमारे कुओं में आती है और हमारे पेट में जाती है, और फिर हमारी जितनी भी बचत होती है उस सारी मेडिकल खर्च पे चला जाता है। इसलिए ये एक भारतीय मूवमेंट है, ये किसी पॉलिटिकल पार्टी की मूवमेंट नहीं है, ये किसी प्रांत की मूवमेंट नहीं है, ये एक स्वच्छ भारत की मूवमेंट है। और स्वच्छ भारत सभी भारतीयों के लिए, सभी के लिए, उसमें ये नहीं है तुम गोरे तुम नहीं, तुम ईस्ट में तुम यही, तुम भारतीय अंग्रेजी बोलते हो, नहीं नहीं, स्वच्छ भारत मतलब एक स्वच्छ भारतीय। दूसरा सर, सुरक्षित भारत, हमको सुरक्षित भारत बनाना है। हम लोग हमेशा हमेशा ही के, और अगर युवा सुरक्षा में चला गया, अगर हर युवा कहने लग जाए मेरा भारत सुरक्षित, तो अरे आसपास में कोई गलती नहीं करेगा, कोई हिंसा नहीं करेगा, कोई औरत की इज्जत नहीं लूटेगा। सो सुरक्षित भारत हर पुरुष युवा के हाथ में, हर पुरुष युवा के हाथ में वो खड़ा हो मेरा, और हर महिला के हाथ में कि वो असुरक्षा को के अधीन नहीं आएगी, वो मिलके दोनों बहन भाई मिलके अपने गांव को पड़ोसी में को सुरक्षित करेंगे। वो कोई आवाज नहीं उठाएगा कि मेरा, मैं अपने भारत को किसी तरीके से नुकसान पहुंचाऊं। सो माय सेकंड रिक्वेस्ट इज फॉर सिक्योर इंडिया। सेकंड फर्स्ट वन एस वाज फॉर स्वच्छ इंडिया, सेकंड एस इज फॉर सिक्योर इंडिया व्हिच इज अ सेफ इंडिया व्हिच इज सेफ फॉर मेन एंड वुमेन। अरे कोई लड़की छेड़ता है, कोई बूढ़ा थोड़ी छेड़ता है, नौजवान ही लड़की को छेड़ता है ना, है ना। तो अगर हर लड़का समझने लग जाए मैं भारतीय हूं, मेरा भारत सुरक्षित हो, जिसमें मेरी हर बहन, हर मेरी बहन सुरक्षित महसूस करे, तो कोई ऐसी कोई हथियार उठाएगा, हर कोई लड़ाई करेगा, क्यों बस चलाएगा, क्यों कोई बस चलाएगा, कोई कोई ट्रेन को चलाएगा, वो कहेगा अरे ये मेरी भारत की प्रॉपर्टी है, खबरदार इसको हाथ लगाया। और मैं पुलिस वाला हूँ, मैं जवान हूँ, मैं ज्वाइन करूंगा, एनसीसी ज्वाइन करूंगा। जो नेहरू युवा केंद्र का युवा बनता है वो घर से घर में आराम से नहीं रह सकता है, उसमें एक नई ऊर्जा आती है। Every volunteer of Nehru Yuva Kendra gets new kind of energy, a new sense of patriotism, a spirit to serve the community and the country. जैसे हमारे MLA साहब कह रहे हैं कि Puducherry government ने community service को अनिवार्य किया, यही तो आधार, this is the foundation of all our youth, is serving the community. My third S is shiksha, shiksha is education. Third S is shiksha. शिक्षा का मतलब सिर्फ ध्यान पास करना नहीं है, युवा का मतलब इम्तिहान पास करना नहीं है शिक्षा में, उसको शिक्षित होना, उसको सिविलाइज्ड होना, सभ्य होना, इसमें से इसको शिक्षा को सभ्यता भी कहते हैं, विच इज सभ्य, इट मेक्स यू अ सिविलाइज्ड ह्यूमन बीइंग विच इज लुकिंग फॉर वैल्यूज, पोलाइट है, बड़ों की इज्जत करता है, टीचर की कदर करता है, धन्यवाद करता है, माँ बाप की कदर करता है, समाज की हर चीज की सुरक्षा करता है। शिक्षा डज नॉट ओनली मीन एग्जामिनेशन, शिक्षा मीन्स कैरेक्टर, शिक्षा मीन्स डेवलपमेंट, चरित्र निर्माण। शिक्षा का मतलब आपका चरित्र अच्छा होता है, कोई आपको नहीं हरा सकता, क्योंकि आप फिर हर हवा को संभाल सकते हैं, क्योंकि आप मूल्य हैं, आप झूठ नहीं बोलते हैं, किसी का छल कपट नहीं करते हैं, कोई चोरी नहीं करते, कोई करप्शन नहीं करते, किसी को गलत दुख देई नहीं करते, आप सभ्यता के साथ जीवन बिताते। शिक्षा का मतलब डिग्री नहीं है, शिक्षा का मतलब असली है सभ्यता, जब आप सभ्य इंसान होते हैं। और साथ में शिक्षा का मतलब है दिमाग, दिल और हाथ। शिक्षा होती थ्री हेड्स में, एवरी एजुकेशन इज इनटू थ्री हेड्स, हेड हार्ट एंड हैंड्स। जिसका हेड में ज्ञान है, जिसके दिल में नम्रता और मूल्य है, और हाथ में स्किल है, हुनर, जिसको कहते हैं हुनर, आप काम कर सकते हैं, आपके पास तंदुरुस्ती है, और आप दिमाग का भी इस्तेमाल करते हैं, दिल का भी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें नम्रता है, प्रेम है, मूल्य है। तो आप थ्री एच का, जिसको कहते हैं एजुकेशन इज ऑलवेज थ्री एच, हेड हार्ट एंड हैंड्स, मेरे साथ गिनाओगे शिक्षा का मतलब क्या है? दिमाग, दिल और हार्ट, दिमाग, दिल और हार्ट। दोबारा बोलो, दिमाग, दिल और हार्ट। दिमाग में है नॉलेज, ज्ञान, दिल में है नम्रता, दिल में मूल्य, दिल में प्रेम है। दिल, दिल का मतलब प्रेम, दिल का मतलब दूसरे की सेवा भाव, भावनाएं दिल से आती, जिसको कहते हैं इमोशनल कनेक्ट। सो जिसके हाथ में हुनर है, आपके हाथ में हुनर है, आप म्यूजिक बजा सकते हैं, आप डांस कर सकते हैं, आप गा सकते हैं, ये हुनर है आपके हाथ में। सो शिक्षा का मतलब, मान लीजिए आपने
एमए नहीं किया, मान लीजिए आपने बीए नहीं किया, आप शिक्षित हैं, अगर आपके हाथ में हुनर है, आपके मन में दया है और आपके दिल में कोई ये दिमाग फैला हुआ नहीं है कि अब मैं ये बड़ा अफसर बन गया, अब मैं कलेक्टर बन गया, अब मैं मिनिस्टर बन गया, अब मैं एडमिनिस्ट्रेटर बन गई तो मेरा दिमाग फिर जाए, नहीं, नम्रता रखना यही मानवता है। सो तीसरी है शिक्षा, चौथा है संस्कृति, संस्कृति होना विच मीन सिविलाइजेशन, हमको अपनी संस्कृति नहीं भूलनी है, हमारे वेदा उपनिषद पुराण इतना कुछ लिखा हुआ, ऋग्वेद, अरे पढ़ के तो देखो, रामायण, हर चीज हमारी सिविलाइजेशन, उसमें हिंदू नहीं है शब्द, उसमें मानवता है, जाओ पढ़ो, जाओ इंडियन थॉट पढ़ो, जाओ पढ़ो उसको दिमाग से, तो आपको पता चलेगा हमारे पूर्वजों ने ये चीजें तब क्या सोची थी। सूर्य की पूजा क्यों करते हम, सूर्य की पूजा क्यों करते, क्योंकि सूर्य हमें अग्नि, हमें ऊर्जा देता है, हम सूर्य की अग्नि की पूजा करते, बारिश की, हम धरती की, धरती माता क्यों कहते, ये हमारी संस्कृति है जहां हम वातावरण को पूजा करते। आवर सिविलाइजेशन इज अ वर्शिपर ऑफ नेचर, हम पेड़ों को पूजा क्यों करते, क्यों कहते पेड़ लगाओ, कई बार हर पीपल पेड़ में हमारे माँ बाप जाके वहां पूजा करते, करते ना, ये हमारी संस्कृति है। हमको एनवायरमेंट क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, भारत में सदियों पहले पृथ्वी की पूजा होती, सदियों पहले पेड़ों की पूजा होती, सदियों पहले छठ पूजा नहीं होती, छठ पूजा होती, अरे सूर्य की तो पूजा है, सूर्य उदय, आज हम सोलर एनर्जी की बात कर रहे हैं, सोलर एनर्जी तो है, सूर्य नहीं तो कुछ भी नहीं, लेकिन हम और भी उससे सोलर एनर्जी ले रहे हैं ताकि हमें और भी ऊर्जा मिले, ताकि हम लोग पेट्रोल कार्बन कोल इनको कम करें और हम लोग। सो चौथी है संस्कृति, संस्कृति का मतलब अपना म्यूजिक, अपना डांस, अपने रहन सहन, अपनी भाषा, अपना सब में इतना गर्व होना चाहिए ये मेरी संस्कृति है, लेकिन साथ साथ मानवता है, संस्कृति के साथ मानवता, वी हैव टू ऐड टेक सिविलाइजेशन टुवर्ड्स अ लार्जर मीनिंग ऑफ ह्यूमैनिटी। और लास्ट है स्वस्थ, स्वच्छता, स्वस्थ, स्वस्थ मीन्स तंदुरुस्ती, मीन्स बीइंग अ हेल्दी बॉडी, द लास्ट एस इज स्वस्थ, स्वस्थ भारत। हमारे प्रधानमंत्री जी और हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हर लीडरशिप स्टेट्स में भी ये मैसेजेस देती रहती है, स्वस्थ भारत ही सक्षम भारत है, अगर बीमार भारत है तो निर्भर भारत, कमजोर भारत। अरे बीमार लोगों की भी कभी सेना होती है क्या, बीमार लोगों की, कमजोर लोगों की सेना होती है, कमजोर बहादुर लोगों की सेना होती है, वैसे लेफ्ट राइट लेफ्ट लंबे चौड़े बड़े बड़े और स्ट्रॉन्ग, स्वस्थ नहीं तो बीमार, तो आपका देश सारा कमजोर, आपका गांव कमजोर, आपका सारा कुटुंब कमजोर। इसीलिए कहते हैं खाओ पियो खेलो कूदो पढ़ो सीखो और बांटो, जब आप खाते पीते गाते खुश रहते हैं आप स्वस्थ रहते हैं, सिर्फ खाने से नहीं स्वस्थता होती, सोच से भी स्वस्थता होती, स्वच्छ होती, अच्छे कर्मों से भी स्वस्थ बनते। तो पांच एस मैंने आपको बताया, पहला क्या था स्वच्छता, दूसरा क्या था सुरक्षा, तीसरा बोला शिक्षा, चौथा बोला संस्कृति, पांचवा बोला स्वस्थता। So what I said is five S words. Number one is Swachh, which is clean India. Second was Surakshit India, which means secure India. Third is Shikshit India, means an educated India. Third is Sanskriti, which is mean a civilized India, which takes care of others and youth. Sanskriti India में आती है जब आप दूसरे अपना कर्तव्य निभाते हैं। माँ-बाप ये थोड़ी बोलते हैं बच्चा पैदा हुआ है, अरे तेरा तेरा कर्तव्य क्या है? वो जब बड़ा हो जाता है तब उसको याद करना पड़ता है मेरे माँ बाप की तरफ मेरा कर्तव्य क्या है। बच्चे माँ बाप कभी बच्चे को कहते हैं कि तुझे अब मैंने खिलाया तू मुझे खिला जा भी कमा, वो उसकी ओर उसको प्यार करते रहते हैं, बड़ा करते रहते हैं और उसको प्यार करते कुछ आशा भी नहीं करते। हम लोग चार बहनें थी छोटी उम्र में, हम चार बहनों का परिवार है, चार बहनें थी, उन दिनों में हम पैदा हुई थी जब लड़के के लिए हर माँ बाप कहते थे मुझे पेड़ा बेटा दो बेटा, हम चार बहनें थी, उन दिनों में अनिवार्य था कि लड़की पैदा हो लड़का पैदा हो। मेरे माँ बाप ने एक बारी भी हमारे घर में ये नहीं सोचा काश उनका लड़का होता, काश हमारा वंश चलता, क्योंकि वो उन्होंने हमें शिक्षा दी, स्वास्थ्य दिया, सारी सुरक्षा दी, सब कुछ दिया। यही पांच एस की वजह से आज मुझे आपने शॉल पहनाई, मैं आपके पास शॉल
ये मेरा हक नहीं है, ये मेरे माँ बाप के लिए है, मेरे स्कूल के लिए है, कभी भी मुझे कोई नाम मिलता है ये मेरा नहीं है, मैंने तो सिर्फ अपना कर्तव्य निभाया है। ये शॉल मेरी नहीं है जो आपने मुझे दिया, आपने मुझे लाइफ लेजेंड बोला, मैं नहीं हूँ ये, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता जब आप ऐसे बोलते हो। आपका धन्यवाद करती हूँ, आपने मुझे जो भी बोला, आपने मुझे शॉल दी, आपने मुझे इधर प्यार दिया, इज्जत मान दिया, लेकिन ये मेरे टिकता नहीं है क्योंकि ये मेरा है ही नहीं, ये तो मेरा सिर्फ कर्तव्य है, रोज दिन हमारा कर्तव्य है जो मैंने आपको बोला। और अगर आपको ये अच्छा लगता है जो आपने देखा हमें ऊपर हुआ, मेरा नहीं है ये, समाज का है। हम लोग कई व्यक्ति समाज को अर्पित होते हैं, हम लोग अब समाज को अर्पित हो चुके हैं। We are all, some of us are dedicated to public service. It has to be selfless, honest public service. And it has to be a courageous public service, not to be afraid of any deviation or distraction. It has to be ruthless, ruthless, honest public service. और उसके लिए आपको शॉल देते हो, इनाम देते हो, आपको चाहिए शॉल? आपको चाहिए अच्छी लगी? आपको शॉल लेनी अच्छी लगी? आपको जो देखा आपने अच्छा लगा? नहीं लगा अच्छा? आप भी शॉल एक दिन ऐसे लेना चाहोगे? ऐसे शॉल ये कमाई जाती है, ये तो मेहनत का नतीजा होता है, ये तो कुर्बानी मांगती है, ये त्याग मांगती है, मेहनत मांगती है, मूल्य मांगती है, ये मांगती है, अपना कहती है अच्छा शॉल चाहिए ना ये अर्पण। तो नेहरू युवक केंद्र में आपको यही सिखाया जाता है, इसको ध्यान से समझो। इसके बाद कुछ भी अफसर बनो, अफसर बनो, पॉलिटिशियन बनो, टीचर बनो, कुछ भी बनो, आपका आपका अधिकार है, लेकिन मूल्यवान बनो, मेहनती बनो, ईमानदार बनो, भारत के प्यार करने वाले बनो, सुरक्षित बनो, सुरक्षा करने वाले बनो, अपनी संस्कृति को संभालने वाले बनो। फिर देखो शौर्य हमारे राजनिवास में इतनी शौर्य आती है कि कहना पड़ता है शौर्य नहीं चाहिए, शॉल मत लाओ, किताब लाओ, पेंसिल लाओ, बॉल लाओ, फुटबॉल लाओ, ताकि हम लोग इन स्कूलों को अपने स्कूलों में बांटें। लोग हमें यहाँ देते हैं, क्या करते हैं छोटों से, स्वच्छता की जो महिलाएं हैं पांडिचेरी को रात को साफ करती हैं, स्वच्छता की महिलाएं, ORMTS का स्टाफ जो हमारा PWD का म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का रात भर सफाई करता है, ये शॉले उनको जाके भेंट करते हैं कि ये आपके शॉले, ये सब आपके साथ। सो जो आपकी उम्र है यही मेरी उम्र थी, लेकिन उस उम्र में मैंने ये 5 स का ध्यान रखा, अपने आप को स्वस्थ रखा, अपने आप को शिक्षित करा, अपने आप को संस्कृति में जोड़ा, अपने आप को सक्षम किया, अपने आप को स्वच्छता की तरफ रखा। दिमागी स्वच्छता सिर्फ बाहर की नहीं होती, स्वच्छता सारे ऊपर से लेके नीचे तक होती, ऊपर से लेके नीचे तक, जो कि अंदर की भी स्वच्छता, बाहर की भी स्वच्छता, इसकी जरूरत है भारत को। नेहरू युवक केंद्र, आपका हर वॉलंटियर, हर जवान इस ओर आपको ले जा रहा है। You have to take India towards these, a Swachh Bharat, clean India, educated India, a civilized India, a safer India, a skilled India. जब ये हर दवा का स्केल, कितनी हमारे लक्ष्मीनारायण साहब ने बोला ना, कितनी परसेंटेज अब आप यूथ बन चुकी, हमारी हर युवा strongly मैं अपने देश का सुरक्षित बनूंगा, मैं अपने देश को तंदुरुस्त बनाऊंगा, मैं अपने देश को बनाऊंगी, शिक्षित बनाऊंगी, मैं स्किल करूंगी। देखिए कोई भी व्यवसाय छोटा बड़ा नहीं होता, छोटा बड़ा नहीं होता, कोई भी काम जो आपको अपने में कमाने के लिए सक्षम करे, शुरू करो उससे। जो आपको हाथ में हुनर है शुरू करो, अपनी पॉकेट मनी कमानी शुरू करो। अरे भूल गए हो, डॉक्टर कलाम अखबार बेचते थे, कहां गए प्रेसिडेंट, और छोटी उम्र में जाके अखबार बेचते थे। उनके लिए कोई काम बड़ा नहीं होता, छोटा नहीं था। और देखो आज और हमेशा दुनिया उनको याद करेगी फॉर व्हाट ही स्टूड फॉर। सो साथियों, मैं यही, आपने मुझे प्यारा मौका दिया, मुझे यूथ से बहुत प्रेम है, इसलिए जब आपने मुझे बुलाया आपने मेरी आत्मा को बुलाया, क्योंकि मेरी आत्मा युवा से जुड़ी हुई है, इसलिए मुझे मिस्टर नटराज स्टेट डायरेक्टर का, मैं मिस्टर प्रसन्ना का जो डेप्यूटी डायरेक्टर, उनका धन्यवाद करती हूँ, मिस्टर देवी सिंह मणि का धन्यवाद करती हूँ,
श्री विष्णु वर्धन रेड्डी जो आपके नेशनल ऑनरेबल हमारे नेशनल वाइस चेयरमैन उनका धन्यवाद करती हूँ. आप इनके लिए तालियां बजाओ. जब मैं एलजी यहाँ बन के आई थी पहली बार ये मेरे ओपन हाउस में आए थे, मतलब ओपन हाउस दफ्तर में आए, खुला था, और मुझे कहेंगे चलो मेरे साथ, मैं आपको ग्रैंड कैनाल इतना गंदा है आपको दिखाऊंगा. ये मुझे पहली बार ही लेके गए थे, ठीक है. उसके बाद ये भूल गए आपको ही जाता है, वो मेरी बुक में लिखा जाएगा. और इन्होंने दिखाया, और जब मेरी गाड़ी में दोनों मिलके गए, इन्होंने मुझे दिखाया कि मैडम ये ग्रैंड कैनाल देखो कितना गंदा है. तब से ग्रैंड कैनाल उतना गंदा कभी नहीं हुआ, तब से आज 3 साल हो गए, रोज सफाई होती है उसकी. सो मेरा कहने का मतलब हर एक का अपना अपना रोल है, अपना अपना श्रेय है. इसलिए मैं इनका भी धन्यवाद करती हूँ, क्योंकि इनकी वजह से मैंने सीखा. इसलिए आप और सारे नेहरू युवा केंद्र संस्था का, भारत सरकार का, जो जा चुकी और जो रही और जो अभी भी हो रही है, जो आगे हमारे युवाओं को, करोड़ों लोगों को आज वो युवा बना रही है, भारतीय बना रही है, जो भारत के भविष्य को संभालने के लिए सक्षम हो रहे हैं. धन्यवाद और जय हिंद. भारत माता की जय. Thank you, madam.